सांस लेके छोड़िए। बस बस बस। सर अब दर्द शुरू हो रही है। दर्द शुरू हो गया यहाँ से, बस इतना हो रहा है ना जी? अच्छा ठीक है, अब लेट जाइए। और वेरी गुड, वेरी गुड। तो पेट रहा होगा आपका, पेट है ना, पेट रहा है बहुत मूवमेंट। हेलो व्यूअर्स, हमारे सामने हमारे एक बहुत सीनियर सिटीज़न है खुशीराम जी, और इन्हें काफ़ी टाइम से समस्या थी, स्लिप हुई है, डिस्क बल्ज है, L4, L5, S1 और D12 में इनकी काफ़ी समस्या आ रही है, स्पेस कम है और सर को काफ़ी टाइम से समस्या से पीड़ित थे और काफ़ी पेन आ रहा था। आज हमने इनकी फर्स्ट कायरोप्रैक्टिक ट्रीटमेंट दिया है। चलिए सर से जानते हैं कि ये ट्रीटमेंट लेने के बाद सर कैसा महसूस कर रहा है। सर बताइए। मैं करीब 5-6 साल से दर्द से परेशान था, काफ़ी डॉक्टर को दिखाया था, लेकिन आज यहाँ आने पर पहली बार मुझे महसूस हो रहा है कि मैं 2-4 दिन में ठीक हो जाऊँगा। चलिए सर हमारे व्यूअर्स से अगर कोई समस्या से पीड़ित है तो उनके लिए कोई आप मैसेज देना चाहेंगे? मैं कहना चाहूँगा कि आप ज़्यादा कहीं परेशान ना हो, न डॉक्टर को ज़्यादा फीस दें, यहाँ पर आके संपर्क करें, सबसे बढ़िया इलाज यहाँ होता है। हमने कोई आपको मेडिसिन या इंजेक्शन वगैरह तो इस्तेमाल? कुछ नहीं, कुछ जरूरत नहीं। धन्यवाद सर।